West. He is best known for his independent documentary films that explore the often ignored social subjects, like you must have witnessed just now. Jawad's documentaries has made him an accomplished filmmaker in the country and also amongst the contemporary independent filmmakers around the globe as well. Jawad, he was awarded a scholarship at the University of California, Los Angeles, UCLA School of Theater, Film and Television. He's also an alumnus of Swedish Institute and another institute in Germany, which I cannot pronounce. I'm sorry. Jawad is also a festival director of Asia Peace Film Festival and a jury member of the very prestigious Jaipur Library Academy Awards India. Among his notable works, Indus Blues is a documentary about struggling musicians and craftsmen and their dying art, which is suffering in the wake of widespread religious fanaticism. It also depicts the epidemic of social taboo and has made the music industry suffer in the country where performing art and artists are already becoming extinct. Here's another documentary, which is K2 and the Invisible Footmen, is basically about the life of Sherpas at the highest mountains and raised awareness about the living conditions of these unsung heroes of K2. He also directed another feature documentary, Beyond the Heights, which was about the life of Samina Beg, the mountaineer, the first Pakistani mountaineer who scaled Mount Everest. This film that we just watched, Natari, it is under his initiative, which is called Climate Kahani. And Climate Kahani is going to address the urgent issues of conflict driven by climate change through visual storytelling, particularly climate migration, with challenges such as water scarcity, food insecurity, and loss of arable land and livelihood threatening local communities. Natari is the first documentary short in this and is talking about the issues faced by people in the Indus Delta region. So this was his very brief introduction because he has numerous awards and nominations and everything, which I could not, but I'm going to share his for the students, I'm going to share also his website and other pages. So please go through that and get in touch with him if you really need some work and everything. Thank you, Okay. Maimuna, for such a, I mean, humble introduction. That बड़ा अजीब लगता है कि was वो जब पढ़ा जाता है, बट थैंक यू. हेदा that was important and needed actually. Because yes, I think students, are you सो going to आई get थिंक it? आई कैन टेक अ स्टार्ट. आई मीन उसकी क्लाइमेट कहानी की और नतारी की बात हो रही है. सो बेसिकली द होल आइडिया वास के क्लाइमेट कहानी जिस वक्त हमने शुरू किया लास्ट ईयर, तो हमारा जो बेसिकली ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि जनरली क्लाइमेट चेंज के हवाले से काफ़ी बात हो रही होती है, और वो बात जो है ना, मतलब वो हमारे तक इंफॉर्मेशन आ रही होती है थ्रू वेबसाइट्स, थ्रू सोशल मीडिया और थ्रू डिफरेंट फोरम्स, और जिसको हम जो है वो बड़ी खुशी से इग्नोर कर रहे होते हैं, क्योंकि वो हमें उस तरह से पर्सनली जो है वो अफेक्ट कर नहीं रही होती, या हमें उसका जो है ना वो डायरेक्ट जो है ना उसका इम्पेक्ट फील नहीं हो रहा होता. स्पेसिफिकली पीपल लिविंग इन लाइक इन अर्बन सेटिंग्स, यू नो. तो अब तो खैर अर्बन इन लाहौर अभी स्मोक का देख लें कितना सीरियस इशू है इस वक्त. सो यस, सो द होल कॉन्सेप्ट वाज के हम एक्चुअली ह्यूमन स्टोरी उठाएं, और वो ऐसी ह्यूमन स्टोरी आई मीन कि जो डायरेक्टली जो है वो उसने जो है वो अफेक्ट किया हो फैमिलीज को, कम्युनिटीज को. सो देर आर आई मीन मैनी स्टोरी. दिस वाज वन ऑफ द स्टोरी अयूब सेठू, और इसको उठाने का या इसको पिक करने का एक पर्पस, जो उसका ऑब्जेक्टिव था, वो ये था कि द सेटिंग वेयर दे आर लिविंग इन. सो खारो चन इज अ स्मॉल विलेज, इट्स अ रिमोट विलेज जो के केटी बंदर वाली साइट के ऊपर है, ठट्टा से. और जो
ये बिल्कुल इंडस डेल्टा के उस लैंडस्केप के अंदर है। और इस विलेज से जो पहला जो बेसिकली जो शहर है वो कि 2 घंटे के फासले पे है, विच इज़ कॉल्ड बगान। सो दिस इज़ द होल कम्युनिटी हु इज़ लिविंग देयर। और जैसे कि वो फिल्म में बता रहे हैं कि अब हम लोग कोई हम तकरीबन 80 लोग जो है यहाँ पे रह गए हैं, जो पहले तकरीबन इट वाज लाइक जो काफ़ी फैमिलीज थी उधर, एंड दे माइग्रेटेड। सो दिस इज़ द स्टोरी ऑफ क्लाइमेट माइग्रेशन, कि वो माइग्रेशन जो है वो किस तरह से हुई। और ये इस वक्त जो अयूब और इसका बेटा जो अयाज है, ये इस वक्त किस प्रोसेस के अंदर है, और ये कितना मुश्किल प्रोसेस है फॉर देम, स्पेसिफिकली फॉर अयूब, कि वो कहता है कि मुझे इस धरती से, इस मिट्टी से मुझे प्यार है और मैं इसको छोड़ना नहीं चाहता किसी भी कीमत पे, लेकिन हालात सिचुएशन जो है वो मुझे मजबूर कर रही है कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ, क्योंकि पीने का साफ पानी नहीं है, मतलब देर इज़ नो फ्रेश वाटर। और वो साफ पानी के लिए मुझे यहाँ से 2 घंटे का फासला तय करना पड़ता है, और उसके बाद मुझे 60 रुपीज़ का या 90 रुपीज़ का कैन मिलता है। ठीक है, ये सो वी हैव स्पेंड टाइम देयर, सो वी कैन इमेजिन कि कितना मुश्किल था जहाँ पे। हमारे लिए तो 3 दिन गुजारना मुश्किल था। तो जस्ट थिंक अबाउट द कम्युनिटी जो कि वहाँ पे रह रही है, और यू हैव सीन इंडिविजुअल्स के वो जो पानी पी रहे हैं उसकी कंडीशन क्या है, वो किस तरह का जो है वो पानी पी रहे हैं। फिर अदर देन दैट जो उनका एक बेसिकली जो बेस सोर्स ऑफ इनकम था वो फिशिंग थी। सो दो आर फिशरमैन। सो अब वो फिशिंग में क्या हुआ कि एक तो चूंकि पानी आलूदा होने की वजह से जो वो बिल्कुल कम हो गई, और फिर उसके बाद जो थोड़ी सी रह गई हैं उसमें जो बड़े जो पॉलिटिशियंस हैं या जो ठेकेदार हैं वो ठेका लेके बड़ा जाल लगा लेते हैं, और उस जाल की वजह से जो है ना वो मछलियां जो हैं वो इन तक आ ही नहीं पाती। के जो इनके तो पुराने जो ट्रेडिशनल तरीके हैं तो वो भी इनके लिए जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो मुश्किल हो गया। हालांकि फॉर फॉर बिगर नेट्स के पाबंदी है उसके ऊपर। इससे पहले जो है वो चरना आइलैंड और उस साइड के ऊपर पाबंदी लग चुकी है, क्योंकि वो मेरीन लाइफ को जो है ना बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर देता है। और वो डिस्ट्रॉय इन सेंस कर देता है कि अक्सर आपने जो है वो बिल्कुल चूंकि डीप उस तक जाता है, तो अक्सर आपने वो वीडियोस भी देखी होंगी कि कोई बेसिकली कोई टर्टल जो है वो किसी नेट में फंसा हुआ है, या इसी तरह कोई डिफरेंट। इट्स नॉट जस्ट अबाउट फिश, देर आर अदर जो बेसिकली सी लाइफ है वो भी सारी उससे डिस्टर्ब होती है। सो दिस वाज द कॉन्सेप्ट। और फिर अब अयूब जो है वो डिसीजन ले नहीं पा रहा कि वो खारो चंद में रहेगा या वहाँ से निकल जाएगा। एंड ऑन द अपोजिट एंड उसका बेटा है, और उसको ऐड करने का पर्पस भी ये था कि उसको बिल्कुल एक और ख्वाब है। उसके ख्वाब है कि अब जस्ट इमेजिन कि उसका ख्वाब है कि मैं शहर में जनरल फैक्ट्री में मैंने नौकरी करनी है। सो लुक एट हिम। अब उसको देख के एक और तरह की जो है ना वो फीलिंग थी कि वो जिस सेटिंग में रह रहा है, और बचपन से वो उसी फिशिंग करता आया है, अपने बाप की मदद करता आया है, लेकिन उसका ख्वाब है कि मैंने शहर में जाना है, और शहर में जाके जो है मैंने किसी फैक्ट्री के अंदर मुलाजमत करनी है। अब वो फैक्ट्री की मुलाजमत इज़ मोर टेरिबल विच ही इज़ ऑलरेडी डूइंग, बट दैट ड्रीम गोइंग टू द सिटी एंड टू हैव द टच वाला फ़ोन एंड टू वर्क इन दी आई मीन द फैक्ट्री इन्वायरमेंट, कि मुझे वहाँ पे जाना है, वहाँ पे रहना है। अब ये यहाँ पे जो है वो बाप और बेटे का भी कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है, कि उसने जो है वो अपने बेटे को अपनी तरफ से एजुकेशन जो है वो दिलवाई, ही इज़ लाइक वो ग्रेजुएट उसने किया, BA वो पास है, लेकिन अब बाप नहीं चाहता कि वो जाए। एंड अयाज इज़ द ओनली आई मीन के ओनली पर्सन इन द फैमिली जो कि सपोर्ट कर रहा है उसको, पूरी फैमिली को किस तरह से हेल्प कर रहा है। और उसकी वो फ्रस्ट्रेशन दिख रही है जिस वक्त वो कश्ती ख़राब हो गई और वो उसको स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा है। सो दिस वाज स्टिल आई मीन कि ये ऑन स्क्रीन जो सामने दिख रही हैं वो चीज़ें थी, जो ऑफ द स्क्रीन जो है वो सिचुएशन और ज़्यादा जो है वो टेरेबल है। और
कुछ हम सेल्फ सेंसरशिप पे शुरू कर देते हैं कि ये जुमला आना चाहिए या ये जुमला नहीं आना चाहिए. और बट आई मीन कि दिस इज़ द होल सिचुएशन, दिस इज़ द स्टोरी एंड दे आर स्टिल स्टक देयर. आई मीन कि अभी तक देर इज़ नो सोल्यूशन एट ऑल, एंड वो अभी तक जो है वो उसी सिचुएशन के अंदर स्टक है. दे डोंट नो कि मतलब हमें ये माइग्रेशन वाला डिसीजन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए. अनफॉर्चुनेटली एक और जो बड़ा इम्पोर्टेंट एलिमेंट है उसके अंदर वो ये कि जो जो फैमिली की जो वुमेन है उनका कोई रोल नहीं है इस सारी सिचुएशन में. हमने काफ़ी कोशिश की कि थोड़ा सा रियाज की फैमिली तक हम एक्सेस कर सकें, बट इट वाज वेरी डिफ़िकल्ट. उसकी जो है वो आई थिंक कल्चरली भी इट इज़ रियली डिफ़िकल्ट कि मतलब वो स्पेस आपको जो है वो मिलता नहीं है. और देर इज़ नो स्कूल्स फॉर आई मीन कि उस सेटिंग के अंदर, खारोचान के अंदर इज़ नो स्कूल एट ऑल, कोई स्कूल नहीं है. ये अयाज जो पढ़ा है ये भी जो है बगान, और उसके बाद ठट्टा में जाके इसने अपनी एजुकेशन की है. तो द वुमेन ऑफ द फैमिली दे आर आई मीन इलिटरेट एंड अनएजुकेटेड, और बिल्कुल एक ऑप्रेस्ड एक सेटिंग के अंदर है. वो एक अनफॉर्चुनेट, वो एक और जो है उसका स्टोरी का एक पैरेलल जो है वो एस्पेक्ट है. सो दिस इज द स्टोरी, दिस इज द सिचुएशन, और ये कहानी जो है वो ऐसी है कि किस तरह जो है वो क्लाइमेट डायरेक्टली जो है वो अफेक्ट कर रही है. नहीं, आई थिंक इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग दैट लाइन व्हेन यू सेड के वी लिविंग इन अर्बन एरियाज, हमें इतना पता नहीं चलता बिकॉज एवरीथिंग इज फैक्ट्री मैन्युफैक्चर्ड, सो वी डोंट अंडरस्टैंड कि वो जो कमी होती है वो कब होती है और उसका क्या मीनिंग है. बट इन जनरल यस, इट इज अफेक्टिंग, द क्लाइमेट इज अफेक्टिंग. एंड आई थिंक वो जो एक ड्रीम, आई लाइक द आइडिया ऑफ द ड्रीम ऑफ हिम वर्किंग इन द फैक्ट्री, यू नो वो सांप बन जाएगा ना उसके बाद, नॉट थिंकिंग कि इट्स गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू बी देयर. एक्चुअली वही दिखाने की कोशिश की है. अब वो जिस वक्त जाता है वो इब्राहिम हैदरी में, सो बेसिकली जो कम्युनिटी जो खारो चांद से मूव हुई है, सो मोस्ट ऑफ दी मेंबर्स ऑफ द कम्युनिटी दे मूव टू इब्राहिम हैदरी. मतलब वो कोई कोई सिटी सेंटर में कहीं मूव नहीं हुए हैं. अब इब्राहिम हैदरी में दे आर डूइंग देयर लाइक स्मॉल बिजनेसेस उस और वो चीज़ें कर रहे हैं. तो वो भी बैठ के ये बात कर रहे हैं कि मतलब इधर कोई लाइफ नहीं है, उधर हमारा एक एक खुला घर था, हमारे पास हवा थी, ठीक है, और इधर जो है हम एक कमरे के मकान के अंदर रहते हैं और कोई सोशलाइजेशन नहीं है. दुकान बंद करते हैं, जाते हैं, सो जाते हैं, फिर उठ के आ जाते हैं. मतलब हम कोई खुशी से इधर नहीं रह रहे हैं. हमें अगर खारो चन के अंदर ये जो बेसिक जो नेसेसिटीज हैं लाइफ की, अगर ये हमें मिल जाती हैं तो फिर वाई वुड वी लिव हेयर. तो वो भी कोई जो है वो उसमें जो है वो खुश नहीं है. और उसी जगह दी जो बेसिकली जो है उसका जो एक वो ब्रेकआउट भी हो जाता है, जहाँ पे वो रोना शुरू कर देता है कि मेरे सारे दोस्त मुझे छोड़ के आ चुके हैं, और जो मेरे पुराने जो मेरे साथी थे, दोस्त थे, और अब मैं जो है वो मैं क्या करूँ. सो आई मीन हेयर कम्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट, ऑफ द स्टेट, कि मतलब वो किस तरह जो है वो उसको करती है. मेरी अभी रिसेंटली एक और स्क्रीनिंग हुई, बड़ा इंटरेस्टिंग सेशन था. लास्ट वीक आई वाज इन लाहौर, इट वाज इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड कल्चर. तो हाँ, सो हाँ, IAC. तो उसमें एक बच्चा जो है वो उसमें जो है वो उसी का था, वो ठट्टा के एरिया का था. तो उसने कहा कि असल में जो है ना ये इन लोगों का मसला है, ये मतलब क्यों उधर रह रहे हैं, वो उस जगह को छोड़ रहे हैं. ये मतलब ये जहाँ पे कोई आई मीन कि आपकी जो है वो जहाँ पे आपकी ज़रूरतें पूरी नहीं हो रही, तो वो इसको छोड़ रहे हैं. वो कहते हैं इनको जो है वो, और घर भी गवर्नमेंट ने कुछ बना के भी दिया था, और मतलब ये इनकी अपनी जाहलियत है कि ये उस तरह की सेटिंग के अंदर जो है वो रह रहे. उसने काफी बहस की, उसने मतलब मैं आई ट्राइड कि उसको वो रिलेशन समझ आ सके जो उस मिट्टी का उनके साथ है. आई मीन कि वो जो एक इंडिजीनियस जो उनका ताल्लुक है वो उसको समझ आ जाए, वो इस तरह
मतलब नहीं हो सकता, क्योंकि जनरली वो लगता है कि हाँ भाई आप वहाँ पे पानी नहीं है, साफ पानी नहीं है वहाँ पे, आपकी जो है वो रोजगार नहीं है, तो आप छोड़ के शहर में आ जाएं। सो दिस इज नॉट, आई मीन के इतना आसान जो है वो नहीं। और पूरी फिल्म ही जो है वो उसके ऊपर है कि जो उसका कनेक्शन है उसकी धरती के साथ, उसकी मिट्टी के साथ, और वो कितना उसको जो है वो फैसला जो लेना जो है वो कितना मुश्किल है उसके लिए। मुझे बात ही फॉरगॉट कि आप आजकल की जनरेशन के बच्चे के साथ आर्ग्यूमेंट कर रहे थे जिनको बड़ा मुश्किल है समझाना भी कोई बात मैं फिल्म्स जो जो मेरी फिल्म्स हैं या उसमें कोशिश, उसमें एक्चुअली टारगेट ऑडियंस भी आज का बच्चा ही है। इंडस ब्लूज जिस वक्त बनाई थी तो उसमें भी जो जो टारगेट ऑडियंस थी वो आज का बच्चा था, जो अपने जो इंडिजीनियस जो हमारा जो कल्चर है, जो प्रैक्टिसेस हैं, जो हमारी रूट्स हैं, उससे बिल्कुल डिसकनेक्टेड है। सो टू फाइंड दैट कनेक्शन, इन सर्च ऑफ दैट कनेक्शन, के मतलब क्या वजह है कि हम अपने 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 कल्चर को जो है हम डिसोन करते जा रहे हैं, अपनी इंडिजीनियस जो हमारी एक प्रैक्टिसेस थी उनको हम डिसोन करते जा रहे हैं और हम किसी और रास्ते में जो है वो निकलते जा रहे हैं। वी आर इन, आई मीन आई फील के इन आइडेंटिटी क्राइसिस, और वो ऐसा आइडेंटिटी क्राइसिस है कि जो खुद भी समझ नहीं आ रहा, वो हमें समझ नहीं आ रहा कि हमारा लिंक कहाँ से आ रहा है, कहाँ से बन रहा है, और हम कुछ और ही जनरेशन बन के जो है वो आ रहे हैं। एंड आई स्ट्रांगली फील के अब शायद इसके बाद जो है, इवन व्हेन आई वाज डूइंग द म्यूजिक फिल्म, के अब ये म्यूजिशियन जो आखिरी सरिंदा प्लेयर है इस मुल्क में, ठीक है, वो और उस वो भी लाइक उसकी भी उम्र हो गई है, वो ख़त्म हो गया, तो उसके बाद तो आपको शायद वो किताबों में मिलेगा, हाँ सरिंदा होता था, ऐसा होता था। सो दिस इज वट वी आर डूइंग विद आर कल्चर, विद आर सॉइल, आई फील दैट। आई थिंक इतने वास्ट एरिया को लेना एंड द सॉल्यूशन दैट यू प्रोवाइडेड इन टू डॉक्यूमेंट्रीज इज अ वेरी गुड स्टेप दैट आई हैव टू अप्रिशिएट बिकॉज इट्स अ ह्यूज बिन, ये है ना हमारी प्रॉब्लम्स के डस्टबिन्स हैं, सो इट्स अ ह्यूज बिन और आई थिंक जो सोल्यूशन आपने उसका निकाला है ऑफ गोइंग इन टू डॉक्यूमेंट्री एंड पर्सनल फैमिलीज को उठाना, यू नो दैट इज वेरी गुड. सो आई मीन आई ऑलवेज ट्राइड के फिल्म इज़ अ पावरफुल मीडियम, और हमें उसको जो है वो उस तरह से जो है वो यूज़ करना चाहिए, क्योंकि आई हैव सीन इंटरनेशनली व्हेन आई हैव बीन टू फेस्टिवल्स एंड स्क्रीनिंग्स से, कि किस तरह के छोटे छोटे सब्जेक्ट पे इतनी बड़ी बड़ी फिल्में बनी हुई होती हैं, और हमारे यहाँ इतने बड़े सब्जेक्ट हैं, इतनी बड़ी कहानियाँ, उन पर छोटी छोटी फिल्में भी नहीं हैं। सो आई स्ट्रांगली फील कि शायद ये अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करने की जो है वो ज़रूरत है। और वैसे पर्सनली मेरा जो अपना जो काम है, इट्स कमर्शियल, माय सर्वाइवल इज़ इन कमर्शियल वर्क। आई डू रियल एस्टेट के इश्तिहार, आई डू जो है वो और कॉरपोरेट फिल्म्स, टीवीसी, दैट्स वेयर आई मीन के मेरा अपना सर्वाइवल भी उसी में है। दीज आर लाइक पैशन प्रोजेक्ट्स, बट आई ऑन अदर एंड आई फील लाइक एस एन आई मीन इट्स माई सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के इफ वी हैव स्किल एंड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एज एन आर्टिस्ट टू हाईलाइट आई मीन दिस स्टफ, दिस इश्यूज थ्रू आर आर्ट। इट कुड बी फाइन आर्ट, इट कुड बी विजुअल आर्ट, कि कोई भी आर्ट हो सकता है, बट ये कि वी एज एन आर्टिस्ट वी आई फील लाइक वी आर प्रिविलेज पीपल विद मोर सेंसिटिव अप्रोच, वी फील स्टफ, तो वी आर रिस्पॉन्सिबल कि हम अपने काम से उस चीज़ को जो है वो सामने लेके आए। हम जो है वो एटलीस्ट वो अवेयरनेस जो हम अपनी कैपेसिटी के अंदर, अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी के अंदर जो हम अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं वो हम क्रिएट करें, क्योंकि अगर हम ये नहीं करेंगे तो ये तो बिल्कुल ये चीज़ें भी ख़त्म होती जाएंगी, और हम बिल्कुल एक दूसरी एक ऐसे रास्ते पे चल पड़ेंगे कि आई एम मतलब वहाँ से शायद वापसी फिर मुश्किल होगी। एक तो ऑलरेडी हमारा एक नैरेटिव हमें कुछ मिलता नहीं है। इट्स आई स्ट्रांगली फील कि अभी
देर इज आई मीन कि क्रिटिकल नैरेटिव आपको मिलता नहीं, इट्स अ सिंगल नैरेटिव। आप टीवी स्विच ऑन करते हैं सो आपको हर टीवी पे एक ही तरह का प्ले मिलेगा, एक ही तरह की न्यूज़ मिलेगी। कोई आपको क्रिटिकल नैरेटिव, कोई आपको काउंटर नैरेटिव, कोई अप्रोच आपको जो है अनफॉर्चुनेटली जो है वो मिलेगी नहीं। और जो थोड़े थोड़ा सा जो है वो क्रिटिकली लिखने वाले, सोचने वाले, काम करने वाले लोग हैं, उनकी ऑलरेडी जो आउटरीच है वो बहुत लिमिटेड है, तो वो कभी मेन स्ट्रीम में जो है वो आ नहीं सकता। तो मेरा ये ख्याल है कि हमें मिल के जो है उसको उस जो मेन स्ट्रीम नैरेटिव है उसको फाइट करना है, और उसके अंदर जो है वो ये थॉट प्रोसेस को एंटर करना है। और आई मीन के एक इस थॉट प्रोसेस को एंटर करना है और क्रिटिकली चीज़ों को देखना जो है ना वो वेरी इंपॉर्टेंट है। और अभी आई मीन कि ये अभी जो स्टूडेंट्स हैं, मैं पर्सनली, मैं चूंकि खुद आई डू वर्कशॉप्स और मैं कर रहा होता हूँ प्रोजेक्ट्स, सो आई एक्सपेक्ट अ लॉट के अभी जो है ना वो बच्चे आएंगे और इसके ऊपर जो है वो अपने इस तरह के प्रोजेक्ट्स लेके आएंगे और ये जो है वो इस तरह के जो है इनिशिएटिव्स लेंगे। बट ऑन अदर एंड व्हेन आई गो टू थीसिस और या मेरे उससे पहले कुछ होती हैं और मैं वो टॉपिक्स के, इवन अनफॉर्चुनेटली इस्लामाबाद के अंदर तो मेरे यूनिवर्सिटीज़ के साथ कोई अच्छा तजर्बा मेरा नहीं रहा कि वो स्पेस ही नहीं मिल रहा होता वो बच्चों को, कि उनको थोड़ा सा टॉपिक दो या कोई बात बताओ तो वो यूनिवर्सिटी मना कर देती है, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। सो देर आर लॉट ऑफ आई मीन इश्यूज। और ये आई मीन अगर वो यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में अगर उस वहीं पे जो है वो सेंसरशिप शुरू हो जाएगी या ये वहीं पे स्टैम्प्स लगना शुरू हो जाएंगी तो उसके बाद तो मतलब वो तो सारी जिंदगी लगनी है वो तो। सो यस उस वाले पे एक्चुअली वही बात है कि वी टॉक अबाउट नेगेटिव इश्यूज, तो वो अगर कोई बच्चा करेगा भी कोई चीज तरह की अवे फ्रॉम द नॉर्म वो कोई करेगा, तो सबसे पहले पिन पॉइंट होएगा एंड द मीडिया विल रश इनटू दोज थिंग्स, तो उसको किसी ना किसी तरह अवॉइड करना चाहिए. बट दैट्स ऑल अबाउट इट, दैट्स द यूनिवर्सिटीज प्रॉब्लम देन. वो आई नो, आई हैव बीन थ्रू दैट. सो अच्छा गाइस, डू यू गाइस हैव एनी क्वेश्चंस स्टूडेंट्स, बिकॉज़ आई हैव लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस. तो मैं क्या पहले मैं उनको टाइम दे दूं फिर मैं खुद करूं. मैम बहुत मजे की थी वीडियो और बहुत नॉस्टैल्जिक थी, क्योंकि मैं भी इन्हीं इलाकों का हूँ तो, और घूमा भी हुआ हूँ तो मैंने ये सारी चीजें देखी हुई हैं और इससे भी बदतर भी देखी हुई हैं कई, तो बहुत मजे का मुझे तो लगे। और बाकी मतलब कि ये चीजें आनी चाहिए सामने ताकि पता लगे लोगों को भी, क्योंकि यहाँ हमारी न्यू जनरेशन को तो कुछ भी नहीं पता और वो बस ऐसी बातें कर रहे होते हैं कि अच्छा जी ये कर लेना चाहिए था। जैसे वो भाई बता रहे थे कि बच्चा कह रहा था कि वो उनको इधर आना आ जाना चाहिए या वो चीजें, तो मैम इससे भी काफी ऐसे इलाके हैं जहाँ अभी भी साइकिल रिक्शा चल रहे होते हैं, पानी जैसे ये अभी गंदा पानी मतलब के साफ नहीं है फिर भी पी रहे हैं। तो एक इलाके में मैं गया था जहाँ वो पानी बिल्कुल खारा जो नमक वाला पानी होता है वो लोग पीते हैं, वहाँ उसी से नहाते हैं, तो वो काफी चीजें हैं जो कवर हो सकती हैं। और मेरा तो काफी था शौक कि मैं ये चीज सामने लाऊं, लेकिन बस किसी कुछ वजूहात होती हैं जिसकी वजह से बंदा आगे नहीं आ सकता, लेकिन बहुत अच्छा लगा ये वीडियो देख के मुझे तो। थैंक यू। आई एम नॉट श्योर, ये नाम नहीं आ रहे, ये कुछ वो शायद, सात हाँ 28 NCA कुछ कोड नंबर लिखे हुए आ ये इनके रोल नंबर्स हैं, वी कॉल देम प्रिजनर रहे नंबर्स, प्रिजनर्स ऑफ वॉर. हैं। नंबर 02 ये जी सात. अच्छा सात जी. गाइस एनीवन एल्स? अच्छा जी, मैं आई एम सॉरी, गो अहेड. आई जस्ट वांटेड टू कमेंट, आई वॉच्ड द वीडियो, आई मिस्ड कपल ऑफ फ्यू मिनट्स लाइक शुरू में, बट वेरी वेरी इंटरेस्टिंग वॉच. एंड वो लाइक साथ सेड के आई हैपन टू गो टू थट्टा 24 years बैक, और इट एक्चुअली सैडन मी कि अभी तक वही वाली स्टेट है, शायद उससे भी बुरी हो गई है. नो इम्प्रूवमेंट, नथिंग. एंड यू नो इट द वीडियो वॉज लाइक
इट वॉज अ फुल पैकेज एटलीस्ट फॉर मी के मतलब पाकिस्तान की क्लाइमेट चेंज के बारे में बात थी बट इट देन रेज सो मेनी अदर क्वेश्चन एंड सो मेनी इट हाईलाइटेड सो मेनी अदर एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ लाइक यू नो हाउ द सोशल प्रोसेस अफेक्ट्स द शेप of the economics of the communities that are like struggling to survive over there. It highlighted the political and religious dogmas that are attached. Also, it provided, you know, the insight to the basic needs jo hai wo sirf food, water, clothing, shelter nahi hai, but also sanitation, education, and healthcare, you know, which, and then it really saddened me in the end ke when that man started crying, you know, the thought came to my mind like continuity and discontinuity of maintaining the life as they knew it. So, you know, there are so many aspects that the video highlighted actually, which should be looked into, you know, human development and so many others. So very nicely done, unconventional, but amazing. It was totally engaging. Thank you so much, Sadaf. And yes, I mean, consciously we tried ke hum uske aur aspect jo hai highlight kar sakein. This was one of the reason to take the like jo protagonist tha Ayub. He is a political worker as well. So this was one of the reason ke wo jo ke uske ek political ek stand hai, ek political point of view hai. To us wo jo hai wo issues ko kis tarah se jo hai wo dekhta hai aur wo apni community mein kis tarah se unko jo hai wo ek awareness jo hai wo create karne ki jo hai wo koshish kar raha hai. Wo apni taraf se apni ek limited capacity ke andar ek campaign bhi chalane ki koshish kar raha hai aur wo logon se jo hai wo baat kar raha hai, unse connect kar raha hai. Or it's not, I mean, you are absolutely right ke it's not just, I mean, one issue jo ek pura political scenario hai, that's another big issue ke kuch ho nahi raha, kuch kar nahi rahe, wo to I mean ke Sindh ke andar in generally ye issue hai ke aap unfortunately mujhe it's been like 14-15 years because of the projects I go back and forth, to maine har saal jo hai wo cheezon ko kharab hote hi dekha hai और वो और से और जो है वो खराब होती जा रही है. सो आई डोंट नो व्हाट इज द पॉलिटिकल इसका, क्योंकि इस सिचुएशन का जो सोल्यूशन है इट्स अ पॉलिटिकल सोल्यूशन. ये आई मीन कि उस तरह एक इंडिविजुअल या उस तरह से जो है ये इतने बड़े मसले हैं कि इनका हल होना इज वेरी मुश्किल. जी बिल्कुल, बट यू नो ऑन अ पॉजिटिव नोट आई लाइक दैट पीपल आर टॉकिंग अबाउट इट एटलीस्ट नाउ. फर्स्ट आई डोंट थिंक वो बात भी करने के काबिल थे या कर सकते थे. सो द वे दे वर लाइक सिटिंग टुगेदर एंड टॉकिंग अबाउट द इश्यूज दैट आर फेसिंग इज आल्सो यू नो कैन बी टेकन इन अ पॉजिटिव नोट. चेंज इज ऑलवेज वेरी स्लो एंड स्पेशली इन दिस एरिया वी हैव ऑलवेज ऑब्जर्व इट्स वेरी स्लो. यस, और एक और जो रीजन है जो फिल्म्स को हमने उसको जो है वो द अदर थिंग कि उसकी जो टेकिंग है ना इट्स वेरी ऑर्गेनिक. हमारी कोशिश होती है कि बिल्कुल जो है ना रॉ कंटेंट लाया जाए, अनफिल्टर्ड और रॉ कंटेंट, ताकि उसमें जो है ना एक आपको, सो इट्स मोर अ सिनेमा वेरिटी स्टाइल, इट्स एन ऑब्जर्वेशनल फिल्म मेकिंग कि आप जो है वो जितना उसको जितना सच्चाई से करीब रहते हुए जितना उसको जो है ना एक बिल्कुल एक राफ फॉर्म में उसको प्रेजेंट कर सकते हैं, उसको प्रेजेंट करें, ताकि जो है वो एक उसका डॉक्यूमेंट्री का जो एक वो पर्पस है वो भी जो है वो सर्व हो और वो डायरेक्टली जो है वो जो देखने वाला है उसको जो है वो हिट करे वो. सो दिस वॉज वन ऑफ द पर्पस एज वेल के रादर देन टेकिंग दी जो है वो हम जो कर रहे होते हैं ऐसे स्टाइल में कि इंटरव्यूज कर लिए बिठा के, सो इट शुड बी मोर लाइक जो है वेरिटी स्टाइल, मोर लाइक ऑब्जर्वेशनल स्टाइल, ताकि एज एन फिल्म मेकर हम बिल्कुल उसमें इनविजिबल हो जाएं और हम जो है वो जो जो सब्जेक्ट जो बात करना चाह रहे हैं उसको डायरेक्ट कनेक्ट होने दें विद द ऑडियंस, विद द व्यूअर. Yes, that was very much there. That's why वो दिल पे लगी है ना एकदम से. अगर वो fake environment होता तो फिर वो मेरे ख्याल है वो वाली feel ही create नहीं होती. Yes. एक दो चीजें मैं add करना चाहूँगी. Yes, sir. ये जवाब excellent you have done. माशाल्लाह से. दूसरा ये है कि ये जो जो documentary जब उसको देखते हैं तो ये बहुत मुश्किल काम है. ज़ाहिर हम कमर्शियली जब काम कर रहे होते हैं तो हमारे पास बहुत सारे फिल्टर्स होते हैं, म्यूज़िक होता है, उसको हम एक छोटी सी चीज़ को एक्जिचुलेट करके कहाँ से कहाँ पहुँचा देते हैं.
ये इस डॉक्यूमेंट्री की सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आपने एक्चुअल एनवायरनमेंट के साथ विदाउट म्यूजिक, म्यूजिक के बगैर आप उसको एक्चुअल जो उनकी सिचुएशन थी कैसे आपने एनहेंस किया, बहुत ज़बरदस्त जो है ना। तो उसमें मुझे तो सेन के एरिया में मैं भी रहा हूँ और मैंने भी कुछ विजिट किए हूँ, तो मुझे एक एक पर्सनल एक मैं चीज़ शेयर करता हूँ। फादर मेरे माइनिंग और सर्वे का काम करते, तो मैं एक दफ़ा कोस्टल हाईवे पे गवादर, जब कोस्टल हाईवे पे आप जाते हैं तो गवादर से पहले सेंटर में एक जगह कोई आती है जो ये सारा कोस्टल वे है, वहाँ पे कोई उनका माइनिंग का सर्वे का प्रोजेक्ट था। तो मुझे फादर ने फिर वहाँ पे एक वो जीप उनके लेने के लिए, मैं उमरकोट गया था एक दफ़ा, तो मुझे याद है कि किस तरह का एनवायरनमेंट है वहाँ पे और किस तरह का कल्चर, तो बड़ा ज़बरदस्त आपने निकाला। दूसरा ये कि जो जो इश्यूज आपने इसमें बताए, मैं जब 3 4 रातें वहाँ पे रहा था, तो वहाँ पे जो वो भी फिशर मैन ही थे और लेबर थे, तो ये जो मिनरल कंपनी थी उसके साथ अटैचमेंट हुआ, लेबर उनको दिया करते थे। तो मुझे याद है कि ईद थी आई थिंक, और ज़ाहिर हमारे पास वो थोराया सेट था हमारे क्लाइंट का, तो हमें पता नहीं था चांद नजर आया है या नहीं आया। तो मैं बड़ा शॉकिंग उसमें आया कि हम जब उनसे पता किया तो उनको तो खैर पता ही नहीं था चांद, तो उन्होंने बताया जब हमने थोराया सेट से पता किया कि चांद नजर आया कि नहीं। लेकिन मैं उनकी लाइफ को देख के बड़ा मुझे फील हुआ इस रियली सैडन के उनको पता ही नहीं था कि चांद थ्रू नमाज, कुछ पता नहीं था। तो मैं बड़ा अजीब सी फीलिंग लेके वहां से आया था कि किस किस्म का कल्चर है, और जाहिर बहुत दूर है वो लोग। बहरहाल एनीवे, आपको बड़ा जबरदस्त काम था, रियली इंप्रेस्ड। थैंक यू सो मच अर्शद साहब। अच्छा, इसमें जो म्यूजिक वाला जो डिसीजन था, दैट वाज अ कॉन्शियस डिसीजन टू, के ताकि जो उसकी एनवायरनमेंट की और जो एटमॉस्फेयर की जो एक अपनी जो साउंड है ना, वो जो है वो आए, ताकि उसकी जो एक सफोकेशन है या उसकी एक ओपननेस है वो जो है वो फील हो, एंड यू फील लाइक कि यार, मतलब क्योंकि इट्स अ वेरी विंडी एरिया वो उसकी वजह से। सो आई मीन कि वो भी एक था कि वो बिल्कुल, ताकि उसका एक नेचुरल और एक उसका ऑर्गेनिक इम्पैक्ट आ रहा हो। एंड यू आर एब्सोल्युटली राइट। आई मीन चूंकि वो ज़्यादा विलेजेस जो हैं वो रिमोट सेटिंग में हैं, तो वो अभी तक जो आई टेक अ वर्ड के वो अर्बन पोल्यूशन से अभी तक दूर हैं। सो आई मीन के आई डोंट नो, समटाइम्स आई फील के इट्स अ गुड थिंग, हमें भी एस्केप मिल रहा होता है ऑन विलेजेस में जाके। लेकिन यस, आई मीन के ऑन अदर एंड इट्स आई मीन इट मेक्स यू सैड एज वेल, जब व्हेन यू लुक एट द सिचुएशन ऑफ द पीपल एंड व्हेन यू लुक एट द पॉवर्टी, एक्सट्रीम पॉवर्टी है, और व्हेन यू फील हेल्पलेस कि आप कुछ खास कर भी नहीं सकते हैं इन लोगों के लिए, बट दैट्स हाउ इट दूसरा इज। दूसरा ये बहुत अच्छा एक किस्म का नेक काम है कि ठीक है, कमर्शियली आप अपना किचन रन करते हो दूसरे प्रोजेक्ट से, आई अंडरस्टैंड कि ये जो प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन ये आपका कितना हेल्प आउट करते हैं कि आगे चल के गवर्नमेंट को अगर ये उन तक पहुंच जाए और उनको उनका दिल नरम हो जाए, तो ये एक हेल्प है। जाहिर है आप एग्जिजरेट किया हुआ कमर्शियल प्रोजेक्ट हेल्प नहीं करता, लेकिन ये बड़ा सीरियस, बड़ा अच्छा नेक काम भी है कि कभी किसी को तरस आ जाए और इलाके के लिए काम करें। आई थिंक आई होप कि जो है गवर्नमेंट और पॉलिसी मेकर्स जो हैं वो इस पे सोचें और वो उसके लिए काम करें, लेकिन वो भी अनफॉर्चुनेटली बहुत कम ऐसा हो रहा होता है। और क्लाइमेट के ऊपर तो बहुत कम ऐसे एक्टिविस्ट हैं या ऐसे पॉलिसी मेकर्स हैं जिनको एक्चुअली सिचुएशंस का जो है वो पता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में कोई उस तरह की अभी तक जो है वो ऑथेंटिक जो है वो स्टडीज ही नहीं है, और जो कुछ थोड़ी सी जो स्टडीज हुई भी हैं या रिसर्च हुई भी है वो भी डिफरेंट जो बाहर की जो फर्म्स हैं या कोई इंटरनेशनल जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने आके अपने उसके ऊपर जो है वो किए हैं। हमारे पास तो अभी तक उस तरह का डाटा भी नहीं है कि हमें जो है वो क्लाइमेट जो है वो किस तरह से जो है अफेक्ट कर रहा है। हम तो दूसरों के डाटा पे, हम डाटा के लिए अभी
जो है हम दूसरे लोगों के डाटा के ऊपर जो है हम रिलाई कर रहे हैं. बट आई होप सो, बट इट इट हेल्प. आई मीन के आई एम नॉट श्योर विद दिस फिल्म. वो K2 वाली फिल्म थी, उसमें हसन सतपारा ही इज़ दी एक्चुअली क्लाइंबर हु स्केल्ड माउंट एवरेस्ट विदाउट ऑक्सीजन, और उसने विदाउट ऑक्सीजन 8,000 उसने की हुई थी. सो व्हेन वी स्क्रीन द फिल्म इन लाहौर अल्हम्ब्रा, तो उसमें जो है पंजाब गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव आए थे एंड दे अनाउंस द फंड फॉर हिम, और उसको जो है वो उन्होंने उस वक्त जो है वो सपोर्ट किया था. इवन फॉर इंडस ब्लूज भी कुछ कुछ जगह पे हमने गवर्नमेंट जो इंस्टीट्यूट्स हैं उसमें स्क्रीनिंग्स की, उसमें दावे हुए. बल्कि एक स्क्रीनिंग में तो बड़ा जो है वो हुआ, जी हम इनके लिए वजीफा निकालेंगे और ऐसे करेंगे, और एंड इट वाज आई मीन कि वो सिर्फ कुछ वो बातें ही होती हैं. उसके बाद वो म्यूजिशियंस अभी भी कॉल कर रहे होते हैं, वो जवाब भाई वो तो कभी वजीफा मिला ही नहीं. सो आई आई होप कि जो है वो सीरियस लें उसको, सिर्फ एस फिल्म या एस डॉक्यूमेंट्री मत लें. सो आई मीन मैं एंड देन मेरा जो अपना पर्सनल वो बिलीव है, आई मीन के अक्सर मेरे से पूछते हैं या ये आता है कि आप तो ये मिजरी को पोर्ट्रे कर रहे हैं या आप तो एक इसको पेन को पोर्ट्रे कर रहे हैं, डोंट यू थिंक. आई मीन सो इसके ऊपर आई स्ट्रांगली फील कि एज एन आर्टिस्ट और एज एन फिल्म मेकर, या जो मेरा स्किल सेट है जो भी है, उस कैपेसिटी के अंदर आई कैन डू दैट. आई मीन कि मैं एक फिल्म बना सकता हूँ, मैं एक वीडियो बना सकता हूँ, या एक ऐसी आई मीन कि विद मूविंग इमेजेस आई कैन मेक अ थिंग, ठीक है ना. उसके बाद आई मीन आई फेल्ट लाइक कि शायद इससे आगे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उस तरह से बनती नहीं है, मेरी वो कैपेसिटी नहीं है, मेरा वो स्किल सेट नहीं है. सो एज एन आर्टिस्ट आई हैव डन माई जॉब. सो अब एज एन आई मीन कि आप सोसाइटी में आप जिस भी कैपेसिटी के अंदर काम कर रहे हैं, जिस भी सेटिंग के अंदर हैं, या जिस भी चीज़ के रिप्रेजेंटेटिव हैं, सो इट्स योर जॉब कि आप उसको अपने उसके अंदर किस तरह आगे लेके जाते हैं. सो दिस इज़ वट आई फील कि अक्सर आता है कि जो है वो बस वो फिल्म बना दी, मिजरी जो है वो पोर्ट्रे कर दी, लेकिन वट नेक्स्ट. सो आई फील लाइक कि यार दिस इज़ माई जॉब, दिस इज़ वट आई नो कि हम लोग ये कर सकते हैं, ये बना सकते हैं. आप ऐसे आप फाइन आर्टिस्ट हैं, सो यू कैन मेक अ पेंटिंग. आई मीन अब एक पेंटिंग जो है वो कहाँ तक जा सकती है, और ऐसा भी हुआ है आई मीन कि कितना मेजर रोल जो है वो तो एक जुमला भी प्ले कर सकता है. सो इट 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 रियली डिपेंड्स कि हर किसी को ये चीज़ें ठीक उसी वक्त होगी होंगी जब हर कोई अपनी एक इंडिविजुअल कैपेसिटी के अंदर अपना जो रोल जो है वो प्ले करेगा, और एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो लेगा. Very nice. Thank you. Any questions, guys? Thesis, graduating class? टेक्निकल सवाल पूछने हैं आप लोगों ने कोई? नहीं, सारे तो सो रहे हैं. नहीं मैम, नहीं मैम, कुछ नहीं पूछना, सोने दें अभी. मैं तो जाग गया हूँ. Alright, Jawad, there are a few things that technically I wanted to ask you. How do you select, you know, or आपकी टीम कैसे सेलेक्ट करती है एक एरिया को या एक स्टोरी को? What's the selection process? सो बेसिकली जो सिलेक्शन प्रोसेस है, आई डोंट नो, इट्स नॉट एनी कोई टेक्निकल प्रोसेस या कोई इस तरह का प्रोसेस नहीं है. इट्स मोर अबाउट लाइक विच थिंग्स आर अफेक्टिंग यू, आपको पर्सनली क्या चीज़ें अफेक्ट कर रही हैं. आई फील दैट. सो आई फील लाइक इट्स अ वेरी द सिलेक्शन प्रोसेस इज़ वेरी पर्सनल प्रोसेस, आइदर फॉर इट्स फॉर मी और इट्स फॉर माई टीम और इट्स फॉर एनी अदर फिल्म मेकर्स. क्योंकि जब तक आपको कोई चीज़ पर्सनली या इमोशनली अफेक्ट नहीं करेगी, तो यू कांट मेक अ आई मीन प्रोजेक्ट आउट ऑफ इट. आप उसके ऊपर जो है आप इतनी ख्वारी आप नहीं लोगे जब तक वो आपको पर्सनली या इमोशनली वो अफेक्ट नहीं कर रही. सो फॉर मी इट्स लाइक वेरी पर्सनल.
either it's films about mountains, either it's about music, but the thing is, or either it's about climate change. So I am an asthmatic patient as well. Mera bhi asthma ka issue hai. मुझे भी डस्ट से मसला होता है. सो इट्स आई मीन सो इट रियली अब वो जो लोग जिनके पास ऑलरेडी इतनी वो मुश्किल जहाँ पे साफ पानी नहीं है, हम थोड़ा सा इधर पानी जो है वो हम इवन जो फिल्टर्ड वाटर आता है उसमें भी हम देख रहे होते हैं कि यार इसमें पता नहीं वो नाइट्रोजन ठीक है नहीं है, ये भी नहीं है इसको, मतलब जो फिल्टर्ड वाटर आया हुआ है उस पर भी वी आर नॉट सेटिस्फाई, और उस पर भी वी हैव टू चूज विच ब्रांड वी हैव टू टेक, यू नो. So and on other end, आप मतलब आप बिल्कुल एक ऐसा पानी पी रहे हैं जो आप कह रहे हैं कि चलो पानी है. So it's for me, it's very personal. The whole selection process is personal कि कौन सी चीज़ें और किस तरह जो है वो अफेक्ट कर रही हैं. एंड इट्स फॉर मेरी टीम में भी जो लोग काम कर रहे हैं या जो इंडिविजुअली भी जो जो फिल्म मेकर्स जो एक्चुअली जो इस तरह के टॉपिक्स को लेके काम कर रहे हैं. सो इट्स मोर अबाउट यू केयर अबाउट योर सब्जेक्ट्स, यू केयर अबाउट दोज इशूज, यू केयर अबाउट दोज दैट काज के आप उसके लिए जो है वो करना चाह रहे हैं. इट्स नॉट अबाउट कि आप बिल्कुल चूँकि कमर्शियल रीजन्स तो उसके बैक पे होती नहीं है. So, वो फिर जो है वो आई मीन कि वो मैटर उस तरह से फिर करता नहीं है. सही. एंड देयर आर फ्यू शॉट्स फॉर एग्जांपल यस बिल्कुल स्टैटिक कैमरा में किया है. आजकल की जो जिंदगी चल रही है हमारी, हम YouTube या TikTok देख रहे हैं व्हिच इज वेरी बिजी मीडियम, बहुत बिजी चल रहा है. उसमें आपकी चॉइस ऑफ गोइंग स्लो in the old traditional filmmaking manner, wo that's very challenging because koi baat hai ki we are used to watching everything of 30 seconds. Okay, so how did you manage to do that, or what made you think of that genre of filmmaking? It's a jihad. So basically, I mean के वाकई आज की जो एक bombardment है content की, और एक एक बिल्कुल एक जिस तरह वो आता है ना आपके on the face वाली जो चीज़ आती है, so it's very difficult. But I feel like के शायद जो films हम कर रहे हैं या जो subjects हम choose कर रहे हैं तो उनके साथ उस तरह इंसाफ नहीं होगा, they need time. तो मेरी फिल्म्स भी जो जनरली हैं इट्स लाइक वेरी लेंथी, आई मीन बड़ी फिल्में होती हैं, ये तो फिर छोटी फिल्म है 45 मिनट की. इंडस ब्लूस इज अबाउट 75 मिनट्स, के टू वाली फिल्म अबाउट 60 मिनट्स. सो इट्स मोर अबाउट के यू हैव टू गिव गिव टाइम टू योर करेक्टर्स, योर एनवायरमेंट, टू द एटमोसफेयर, टू बिल्ड अप दैट दैट कनेक्शन with the film, you know. Matlab, I am not sure. You can tell a good story in 30 seconds as well. Bilkul aap bata sakte hain. But still, ye jis tarah ke subjects hain aur jis tarah ke jo hai wo films hain, to I feel like it requires very ek bilkul ek subtle sa ek jo hai na ek usko चाहिए, उसको गैप चाहिए, उसमें ठहराव चाहिए, जो कि ठहराव हमें आजकल दिखता नहीं है. साउंड इफेक्ट्स, विशेस, ये वो मतलब बिल्कुल ही वो और तरह से लेके चल रहे होते हैं. बट ऑन अदर एंड आई बिलीव के जो पैकेजिंग है इट शुड बी वेरी कमर्शियल. सो मेरी जो फिल्म्स हैं उनकी अक्सर पैकेजिंग जो है ना, जो ट्रेलर होगा इट्स वेरी कमर्शियल. समटाइम्स इट इज मिसलीडिंग एज वेल, क्योंकि फिल्म उतनी फास्ट या उतनी वो कमर्शियल होती नहीं है. सो द पॉइंट इज कि आई फील लाइक कि शायद फिल्म जो है वो दो लोग देखेंगे, लेकिन जो उसका जो ट्रेलर है वो शायद वो 100 लोग देख लेंगे. तो एटलीस्ट आपका मैसेज अगर वो कन्वे हो रहा है तो मतलब वो मैसेज तो कन्वे हो जितना वो कन्वे हो सकता है. सो बट आई फील कि इवन के पूरा उसकी जो एक ट्रेडिशनल जो उसका स्लो स्टाइल है उसको लेते हुए जो उसकी पैकेजिंग है इट शुड बी कमर्शियल, एंड आई ट्राई दैट. इन दिस केस इस फिल्म में जो है इसकी पैकेजिंग भी स्लो है क्योंकि इसका मूड ही नहीं बन रहा था. इसका जो मूड था दैट मूड वाज वेरी एक ना, उस मूड के अंदर एक एक ठहराव था, और वो ठहराव विद फ्रस्ट्रेशन था उसके अंदर ना. वो जो ठहराव है उसमें आपको गुस्सा आ रहा है साथ साथ, मतलब वो उनकी इंटरनल फ्रस्ट्रेशन जो है ना वो उसको बता रहा है, वो उसको वो दिखा रहा है कि वो अयास जो है वो क्या चाहता है और वो कहाँ वो फंसा हुआ है वो.
उसके उसके ख्वाब तो वो तो उधर शबगान शहर में जाके टिकटॉक की वीडियोस देख रहा है अपने दोस्तों के फोन के ऊपर। तो उसके तो वो जो वो ख्वाब हैं उसके तो उस तरह के ख्वाब हैं। सो यस, और इसके अलावा दी अनदर रीजन इज इट्स लाइक योर पर्सनल स्टाइल। तो मुझे लगता है कि अगर आपका पर्सनल, इट रियली डिपेंड्स कि आपका पर्सनल जो है वो स्टाइल क्या है। सो आई एम लाइक, मैं बड़ा कोई क्लासिक सिनेमा से जो है वो, आई एम ऑलवेज इंस्पायर्ड बाय दी टार्कोवस्की फिल्म्स, आई एम इंस्पायर्ड बाय दी, आई मीन मैं उन उन जो है वो फिल्म मेकर से इंस्पायर हूँ, वो जिनका एक एक शॉट जो है वो 2-2 मिनट तक जो है वो चल रहा होता है। तो पर्सनली फिर आपकी एक पर्सनल प्रेफरेंस भी आ जाती है। एंड दी प्रोजेक्ट्स, जो ऐसे प्रोजेक्ट्स आप कर रहे होते हैं जिसमें आपके पास ये लिवरेज होता है कि आपका क्लाइंट आपके सर पे नहीं है, सो यू नो, सो यू यू ट्राई टू यूज दैट लिवरेज, कि अगर उसको मतलब वो चीजें, वो एक्सपेरिमेंट्स आप उसमें करना चाहते हैं। बट टॉकिंग अबाउट नतारी, सो देर इज अनदर टीम मेंबर जो थे मेरे इसमें, हारून, एंड सो ही इज लाइक, सो मेरे साथ जो टीम है इट्स लाइक वी आर वेरी फ्यू पीपल बट वेरी लाइक माइंडेड पीपल। तो उसमें वो ये है कि वो एक स्लो है तो वो दूसरा भी स्लो मिल गया, तो फिर वो स्लो मोशन ही शुरू हो गया। सो दिस वाज द अनदर रीजन टू दैट, कि वो भी एक जो है वो कॉन्शियस जो है वो डिसीजन था। एक हमारा जो प्रॉब्लम है ना, वो ये है कि वी डोंट थिंक ऑफ सस्टेनेबिलिटी, ठीक है, वी डोंट थिंक ऑफ व्हाट विल हैपन इन 10 इयर्स और 20 इयर्स, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरीवन. Just by looking at your documentary and everything, one of the solutions that came up to my mind, and if you do have a forum to talk about it, they can start off with small tourism packages, you know, to keep themselves sustainable and to keep going. I agree that their livestock is fishing and everything like that, but you know, how did our north become so enriched? Nobody used to go there. There were no roads and everything like that. But they started off with tourism. So, you know, all these areas can look into small villages where you can have tourism. उसकी वजह से आपका जो influx होता है ना of economics and social, you know, gathering and everything, that is one of the solutions. I think probably that can work for a longer run. Not for like 10 years, but 20, 25 years में something like this can happen. So that's my output. Okay. तो आई जस्ट वॉन्ट टू एड वन थिंग, एक्चुअली मेहर उसमें जो है वो टूरिज्म इन वाले एरियाज में तो इट्स वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। मतलब यहाँ पे तो चूंकि आपकी बेसिक नेसेसिटीज नहीं है, कोई रहने की जगह नहीं है, पीने का साफ पानी नहीं है, बिजली नहीं है कि आपने अपना इक्विपमेंट, बैटरीज या कुछ और फोन चार्ज करने हैं, सिग्नल्स नहीं है, तो इट लैक्स ऑल दोज फैसिलिटीज के एटलीस्ट कोई भी अगर टूरिस्ट आएगा जो उसको जो है वो चाहिए, एक्सेप्ट दी रोड्स नेटवर्क को, इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है वो छोड़ के। बट स्टिल आई मीन देर आर पीपल, सो देर आर लाइक, एक और बड़ी जो है ना दुनिया के अंदर जो एक टूरिज्म, मैं चूंकि खुद भी काफी करता रहा हूँ, सो इट्स लाइक रूरल टूरिज्म, यू नो, कि आप जो है ना बिल्कुल एक रूरल विलेजेस के अंदर, एक बिल्कुल ऑर्गेनिक सेटिंग के अंदर रहना चाहते हैं, उसको एंजॉय करना चाहते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे हमारी जो है ना वो कल्चरल सेटिंग्स आ जाती हैं, वहाँ पे जो है ना हमारी जो है ना वो मॉरल पॉलिसिंग ऐड हो जाती है, वो जो मॉरल जो पॉलिसिंग। अब वो ये कि अभी तो हम केपीके में इतना टूरिज्म प्रमोट कर रहे हैं, अभी हम फिल्म कर रहे थे एक और प्रोजेक्ट के ऊपर, मतलब उधर आप जो है वो कैमरा निकालते हैं तो वो लोग उठ के आ जाते हैं, आप हमारी औरतों की तस्वीर बना रहे हैं, आप नहीं भी बना रहे, तो आई मीन कि आप कैमरा सबसे पहले निकालते हैं तो वो गन्स निकाल लेते तो होंगे. अनफॉर्चुनेटली, और वो ड्रोन से तो वैसे ही उन्हें लगता है पता नहीं वो बेपर्दगी हो गई है वो, हालांकि
इतना ऊंचा आसमान पे जो है वो चल रहा होता है. सो दीज आर ऑल द इश्यूज के अभी भी मुझे लगता है ये बड़ा एक फेक किस्म की जो ये पूरी टूरिज्म की कंपेन चल रही है, इट्स वेरी फेक. क्योंकि ऑन ग्राउंड जो है ना, मतलब आप जब तक लोगों में अवेयरनेस क्रिएट नहीं होगी, हम इतनी हॉस्पिटैलिटी हॉस्पिटैलिटी करते हैं, बट प्रैक्टिकली व्हेन यू आर ऑन ग्राउंड, इवन दी फीमेल फेलोज विद यू, आपकी टीम की खवातीन होती हैं, सब कुछ होता है, तो वो दे थिंक, वो उनको तो लगता है ये तो पता नहीं ऐसे ही बेकार, ये कहाँ से आ गए हैं, इनकी तो कोई इनमें कोई हजार नाम की तो इनमें कोई चीज नहीं है. और वो आपकी, और बीच में अगर कोई थोड़ा सा वोकल होता है तो वो फिर वो आपकी जो है ना वो मोरली भी फिर आपको जो है ना वो शुरू हो जाते हैं, भाई आप ये क्या कर रहे हैं, ये तो गलत है, वो ऐसा है. तो सबसे पहले तो थी नहीं कोई, आपको चाय समोसा तो हमने ऑफर ही नहीं किया. नहीं नहीं, सो द थिंग इज के आई मीन आप सही कह रहे हैं कि जो लोग कि अवेयरनेस क्रिएट की जाए, लोगों को पहले जो है वो किया जाए वो. हां जी, अभी जो हुंजा में हुआ कि वहां पर भी उन लोगों ने कुछ पार्टीज वार्टीज की हैं जाके, मतलब जो आपका लोकल कल्चर है उसको तो थोड़ी सी आप रिस्पेक्ट कर सकते हैं इवन इफ यू आर गोइंग फॉर टूरिज्म. तो वो चीज वही बात है कि ओवरऑल सबको ये ह्यूमन डेवलपमेंट में और सिविक सेंस में तो काम ही नहीं हुआ ना कभी, ये भी टॉपिक निकल आया. या ह्यूमन डेवलपमेंट इज अ गुड पॉइंट. So this is important. अब चित्राल इतना खूबसूरत है, इतना सब कुछ है, लेकिन when you go into the, I mean, places or the villages or, I mean, कि आप जाते हैं तो unfortunately you are not welcomed. कि वो फिर आपको वही लगता है. और वो अपनी एक तो उनको सबसे बड़ा मसला ये है कि ये जो बाहर का इन्फ्लुएंस है ये हमारे कल्चर को डिस्टर्ब करेगा और हमारी ख्वातीन को डिस्टर्ब करेगा. आप जो फॉरेन आप बात करते हैं, फिर फॉरेनर जो आएंगे या टूरिस्ट आएंगे तो वो दे वांट टू, आई मीन के वो तो दे वांट टू एंजॉय. सो उनकी तो, उनको तो आप नहीं बता सकते ना कि आपने ये कपड़े पहन के आने हैं. सो इट्स आई मीन के या उनको दे नीड, आई मीन उनको एक बेसिक वो सो इट्स अ लॉन्ग डिबेट, आई जस्ट डोंट वांट टू गेट इनटू इट. बट नहीं यार आप बता तो सकते, आप डायना को और केट को शायद बच्चे कुछ क्वेश्चन करे, कुछ सवालात उनके दिमाग में आए. It is getting recorded as well. If we have any in-person session, तो I would love to be part of it. तो उसमें फिर हम discuss करेंगे. Yeah, you can do that. So thank you very much. Do you guys have any questions? Last call. Jawad, thank you so much. Mummy, zyada teachers zyada excited the. Ma'am, हमें आपके questions सुनके मजा आता है. मक्खन लगा दो. ये देखो ये politically correct. इसलिए तो हमारे बच्चे बोलते नहीं है जवाब, क्योंकि हम उनकी किट लगाते रहते हैं. मैं वैसे एनसीए वाले जो बच्चे हैं, मैं तो बड़ा एक्सपेक्ट कर रहा था वो बोलेंगे. आई वाज, क्योंकि वो बच्चे जो है वो सोशली काफी अवेयर होते हैं और आई मीन कि जिस तरह से वो ट्रेन हो रहे होते हैं, सो आई फील. और वैसे भी मैंने सुना है कि एनसीए वाले जो है उनके साथ आप बातों में मुकाबला नहीं कर सकते. वो तो आप वाकई नहीं कर सकते. We'll call you over. Portrait of art students. कोई सवाल नहीं है. For कोई substantial, I mean, मैंने कहा कुछ आएगा, लेकिन चलें, that's good. I think the timing was भी सुबह 11 बजे मेरे लिए तो काफी सुबह, ये early morning होती है, लेकिन yes. नहीं, I think they should be used to it. 11 बजे तो सुबह नहीं. It was not very early morning, but guys, do you have any questions, or do you have any questions? You can give it to us, and we can ask Jawad to join us again. Yes, inshallah. For sure. और हम Indus Blues की भी कर सकते हैं. I think के उसमें भी काफी, maybe शायद that is more relevant. Climate change is like a dry topic, as I mentioned. वो पूरी तरीके से अभी हम used to नहीं हुए. हाँ.
यस नहीं वही नहीं बात है कि आप जब तक आप खुद विक्टिम नहीं होते या आपको खुद डायरेक्टली वो अफेक्ट नहीं करता तो फिर शायद तो वो मुश्किल होता है उसके अंदर। मैं कह रही थी आई वुड लुक फॉरवर्ड कि इंशाल्लाह सितंबर में इफ यू हैव टाइम यू वी कैन हैव अ लाइव सेशन यू नो फेस टू फेस वाला आई वुड रियली अप्रिशिएट दैट वुड बी ग्रेट एंड आई वुड लव टू बी पार्ट ऑफ इट सो जस्ट लेट्स कीप इन टच एंड थैंक यू सो मच। ये मैसेज आया है हाउ कैन वी गेट इन टच विद हिम आई एम इन टच प्लीज डिस्कस अप्रोच तो करके देखो बच्चे मैं वेबसाइट बता देता हूँ उस पे भी आप कर सकते हैं नहीं तो इंस्टाग्राम या सोशल मीडिया पे भी आप कर सकते हैं। क्या आप डिस्कॉर्ड पे हैं? क्या रिकॉर्ड करना? डिस्कॉर्ड डिस्कॉर्ड पर हैं आप जवाब? डिस्कॉर्ड पे हैं जवाब आप? किस पे सॉरी Discord. पुराना बच्चा ना नहीं साथ साथ बनना चाहिए नहीं नहीं ये बच्चे हम लोग काम करने वाले हैं हम लोग सॉफ्टवेयर नहीं ढूंढने वाले हैं कि जिसमें हम चैटिंग कर सके नहीं मैम नहीं मैम ये चैटिंग के लिए नहीं है ये मतलब कि इसमें काफी इंफॉर्मेटिव चीजें होती हैं इतने लोग मिलते हैं आपको जिससे आपको अगर कोई मसला आ रहा हो सॉफ्टवेयर में तो वो सीख सकते हैं। चलें थैंक यू मैं साथ साथ रहूंगा अगर मुझे कोई मसला आता है तो। जी जरूर मेरे ऑफिस में वो सर्वर है उसके अंदर भी अभी काफी टेक्निकल मसले आ रहे हैं एंड आई एम सो डिपेंडेंट ऑन अदर पीपल के वो जिस तरह प्लम्बर को कॉल करनी होती है या इलेक्ट्रिशियन के पीछे भागना होता है तो मैं आईटी वालों के पीछे भाग रहा होता हूँ तो सो यस लेकिन आई हैव गॉट माय डिग्री इन कंप्यूटर साइंस एज वेल बट आई मूव्ड ऑन वो बहुत लॉन्ग टाइम बाद चले थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर योर टाइम एंड फॉर दिस सच अ वंडरफुल डिस्कशन इट्स आई मीन फॉर मी इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग सेशन और आई मीन के आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट सेशन आई होप अगर इन पर्सन होता है तो दैट वुड बी ग्रेट। थैंक यू सो मच अर्शद साहब Memuna for arranging the invitation everyone. Actually on just one message thank you very much and definitely we shall plan for the next term on campus and also you know we can also look at a workshop or something like that perfect so, thank you so much yeah and these kids jo bhi kuch nahi kar rahe and they are actually going to you know मेरे पास कुछ शॉर्ट्स हैं मतलब कि इस तरह की ना तो मैं चाह रहा था कि अगर क्योंकि कॉन्सेप्ट मेरे पास उस तरह नहीं है प्रॉपर जैसे कंटेंट आपने इसमें डाला हुआ या वो रिकॉर्डिंग नहीं है लोगों की तो मैं आपसे मतलब के बाद में पूछूंगा कि किस तरह मतलब कि मैं उनको अरेंज करूं या क्या चीजें जी बहुत शुक्रिया चले ओके थैंक यू एवरीवन थैंक यू थैंक यू सो मच खुदा हाफिज थैंक यू थैंक यू मैम मेमुना फॉर दिस अपॉर्चुनिटी नो नो आई एम सो ग्लैड यू एक्सेप्टेड बेटा आप लोग थोड़े से एंगेजिंग हो जाए करो गेस्ट के साथ मैम हमारी बात नहीं है सॉरी थोड़ा सा मतलब कोई जी आपकी क्लास को क्या हुआ क्लास के बच्चे दूसरी क्लास में तो वो आए नहीं है इधर हम दो ही हैं सिर्फ बस कूलिंग हो गई तुम लोग आके हैं सबसे कह रहे हैं कुड हैव आस्क यू नो एक दो क्वेश्चन बट दैट्स कंप्लीटली फाइन अगर क्वेश्चंस भी नहीं है तो चलो एक बंदा कमेंट ही कर देता है यू नो थोड़ा गेस्ट को लगता है कि मतलब देख रहे हैं आया था आपके घर में
नहीं मैम, वो आपके क्वेश्चन से खुश हो गए हैं। ये वही वाले बच्चे हैं ना जो जिनके घर में मेहमान आते हैं तो ये अपने अपने कमरों में चले जाते हैं, माँ बाप बुलाते रह जाते हैं, बेटा सलाम करो आके, वो वाले हालात हैं। मैम ये दे वर ट्राइंग अस, वो कहते हैं कि मैम्स कितना एंगेज रख सकते हैं, सर कितना एंगेज रख सकते हैं गेस्ट, ठीक है मैम। और साद और नुद्दा, नुद्दा और क्या जायमा, इनकी तो आज लगता है फूलिंग हो गई कि सिर्फ तुम तीन ही आए हो बाकी तो सारे गायब हो गए हैं। मैम वो दूसरी क्लास में, मुझे लगता है उनको पता ही नहीं था कि अभी स्टार्ट हो गई हुई है। देखा। चलो जो आप लोग जो थे आप ही कोई कमेंट कर देते, कोई क्वेश्चन नहीं था अगर माइंड में आ रहा एकदम से तो कमेंट तो कर देते। तो जब मेहमान जाते अम्मी डांटना शुरू कर देती तुमने आगे क्यों सलाम नहीं किया। हाँ और मेहमान जाते तो ये कमरे में से निकलते हैं ताकि ट्रॉली पे से चीजें उठा के खा सके। ये वो वाले बच्चे। मेरी प्रॉब्लम की सोल्यूशन यही तक है, ठीक है, उसके बाद वाली जो नेक्स्ट सोल्यूशन है दैट इज नॉट माई इशू। बट अगर आप देखो भी, अगर हम रिसर्च के लिहाज से देखें तो हमारे पास जो प्रॉब्लम होती है उसकी हम रिसर्च करके एक एस्पेक्ट तक खत्म कर देते हैं उसको, ठीक है, उसके बाद हुएवर वांट्स टू कंटिन्यू विद दैट रिसर्च और हुएवर वांट्स टू हैव अदर सॉल्यूशंस वो उसे आगे कैरी ऑन कर सकता है, ठीक है। सो आई होप यू टेक गुड पॉइंट्स फ्रॉम दिस प्रेजेंटेशन। वर्क वॉज वेरी नाइस, येस काइंड ऑफ स्लो बिकॉज वही बात है जहां पे मैंने उससे सवाल पूछा था कि भाई जो वो हम 30 seconds में यूज टू हैं, ठीक है, या हम 2 minutes में यूज टू हैं ऑफ गेटिंग द होल फिल्म डन, वो जरा थोड़ा सा स्लो था, इट वॉज टाइम कंज्यूमिंग। बट यू हैव टू अंडरस्टैंड कि दैट इज वन अदर जॉनरा ऑफ फिल्म मेकिंग एज वेल व्हिच आई रियली एडमायर एंड इट वॉज रियली नाइस। हमारी एज में एडमायर करते हैं ये वाली जॉनरा। मैम आप अपनी एज के बारे में बात करें, अर्शद और मैं तो आपसे छूट गए। ठीक है कोई मसला नहीं। जी मैम मुन्नू, मैम मुन्नू कुछ कह रहे थे हैं? नहीं। अच्छा ठीक है, चलो थैंक यू गाइस फॉर योर सेशन, थैंक यू अर्शद फॉर कमिंग, थैंक यू सदफ, थैंक यू मैम मुन्नू, थैंक यू वलीजा, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग, इट वाज वेरी नाइस। Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Thank you, Bache. Allah Hafiz. Arshad, the mic band hai. Khuda Hafiz. Inhone Allah Hafiz. Allah Hafiz, Bache. Thank you.